असलम नाजरीन मैं सैदर आबदी आपकी मेज़बान आज बुर्ज कौस लेकर आई हूँ आपकी ख़िदमत में पोस्ट जो बनाई है शुरू करती हूँ बसमान रहीम रबली सदरी व्री अमरी वाहतिलसानी यफ़ाह कौली अल्लाहमदिन वाल आल महमदिन कमासब्राहिम व आलाब्राहिम इनका हमीदुमजीद मुहम्मदिन व मोहम्मदिन वाल मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहिम व अला इब्राहिम इनका हमीद मजीद जी हाँ तो ये है बुर्ज अकरब के बाद आता है बुर्ज कौस और इनकी साइन ये होती है आसमान पे इन सितारों की घोड़े के ऊपर एक मर्द बैठा हुआ और उसके हाथ में तीर कमान यानी शिकार के मूड में तो इनका जो जो शख्सियत होती है इनके मिजाज की कैफियत और इनकी ज़ाहरी शख्सियत वो इसी उसमें होती है कि ये घोड़े की मानंद लपकते झपकते रहते हैं घोड़े पर जैसे बैठा हो इंसान और शिकार के उसमें चल रहा हो भाग रहा हो और ये अपने उसमें भी ज़िंदगी के तमाम हरकत सकन में देखा जा सकता है कि ये एक बहुत ही दिलकश शख्सियत के मालिक होते हैं जहीन होते हैं और ज़िंदगी में हर उस चीज़ को बेहद अहमियत देने वाले होते हैं जो इनको आगे की जानब ले जाए ख़ुद मुख्तारी इनमें कूट कूट के भरी होती है और अपने अज़ीज़ अकरबा से मोहब्बत का सलूक करते हैं और मस्बत सोच रखते हैं इनके अंदर आज़ादी की शख़्सी आज़ादी की शदीद ख्वाहिश होती है और ये मुस्तबिल पर नज़र रखने वाले लोग होते हैं और कोशिश करते हैं कि हर लम्हे हर आन ये ज़िंदगी को तामीर में बसर करें इनका यही ज़िंदगी का बसर करने का अंदाज़ होता है जो कि ये आगे बढ़ जाते हैं अगर आप इनको देखिएगा तो ये मुस्कुराते हुए मिलेंगे और आँखों में ख़ास चमक भी होगी और आँखों में तहरीक भी होगी यानी मुतहरक रहेंगी आँखें इनकी लेकिन कैसे इन, इनकी हरकत और सकनात इनकी आँखें सब जाहिर करती हैं कि ये एक तामीरी शख्सियत हैं एक मुहमजू शख्स हैं तो मुहमजू शख़्स का बुर्ज जो है वो है बुर्ज कौस इनको ये अच्छा ख़ानदान बसर करने की ख्वाहिशमंद होते हैं और ख़ुद भी इंतहाई ईमानदारी से ख़ानदान को बना के रखते हैं इनके अंदर बेईमानी नहीं होती है किसी भी पहलू से बेईमान नहीं होते हैं और दूसरे से भी ये वही यही तो रखते हैं अल्लाह ताला के निशान हैं कि जैसे ही ख़ुद होते हैं इनको बीवियां भी वैसे ही मिलती हैं यानी नेक और ईमानदार ये बात नहीं है कि कोई दूसरे बुर्ज वाले बेईमान होते हैं बीवियों के साथ अच्छा वनी नहीं करते हैं नहीं उनकी किस्मत जो बाज़ बुर्ज वालों की किस्मत में बड़ी शदीद आजमाइशें होती हैं शरीक ज़िंदगी की तरफ से लेकिन इनके तकदीर में ऐसी आजमाइश नहीं होती है इनको जो शरीक हयात मिलती है वो इंतहाई वैसी होती है ईमानदार होती है इनकी तरह से ईमानदार होती है ये ज़िंदगी में हाँ इनके अंदर एक कमज़ोरी होती है कि ये क्या करते हैं ये टाइम की कदर नहीं करते हैं अगर इनसे कहा जाए कि चार बजे कहीं जाना है तो ये चार बजे के बाद साढ़े चार बजे पूछेंगे कि अच्छा जाना था मैं तो भूल ही गया था ये इनकी ख़ास बात होती है ये मैं ये ज़िंदगी कामूमी इनका रवैया होता है आपको मैं बताऊं मेरे साहबदादे भी है ना सेक्रटेरियस तो क्या हुआ जिस दिन इनको अमेरिका आना था ना तो जो इनकी फ़्लाइट का टाइम था ना उससे पहले ये गायब हो गए क्योंकि इनको पता था ये घर में रहेंगे तो इनके बाबा इनको रोक टोक करेंगे बोले बालेंगे कुछ ना कुछ ये गायब हो गए कहीं दोस्तों में चले गए जब ये आए तो इतना कम टाइम था और मेरे शहर इतने परेशान हो रहे थे कि उसकी फ़्लाइट निकल जाएगी खैर आ गए आके भागम भाग तैयार हुए और एयरपोर्ट चले गए अपने बाबा के साथ और फिर वहाँ जाके मुझे फ़ोन किया अमेरिका से कि बड़ा अच्छा हुआ कि मैं बर वक्त आ गया अगर मैं दस मिनट लेट हो जाता तो मेरा जहाज़ चला जाना था ये इनकी कैफ ये मैं अमूमी रवैया बता रही हूँ और वैसे हर चीज़ में ज़िम्मेदारी दिखाते हैं ऐसी बात नहीं है कि ना वो हो लेकिन ये टाइम के मामले में कुछ बेढंगे होते हैं इनमें हाथमियत का आंसर भी पाया जाता है ये गुलामी पसंद नहीं करते हैं ये चाहते हैं जो ये चाह रहे हैं वही हो उसी उसी पे और लोग भी चलें और बड़े मुश्किल हालात में भी उम्मीद का दामन हाथ से नहीं छोड़ते हैं ये इनकी ख़ास तरीन बात होती है क्योंकि वो इस बात पर यकीन रखते हैं कि ख़ुदा उनको कामयाबी अता करेगा और ऐसा होता भी है वादा नहीं करते हैं लेकिन जो करना होता है वो कर लेते हैं निभाते हैं दोस्ती को निभाते हैं दोस्ती का बेजा वो नहीं करते हैं इस्तेमाल नहीं करते हैं और निभाते हैं ये इनका एक बेहतरीन व़फ़ होता है